पल्सर बाइक के ब्रेक में आवाज़ आनी बंद कैसे करें, ब्रेक शूज साफ़ कर कर कैसे लगाएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। देख सकते हैं पल्सर बाइक है जो कि ब्रेक मारने पर काफ़ी आवाज़ कर रही है। तो आइए खोलकर ब्रेक शूज साफ़ करते हैं। देख सकते हैं बोल्ट इसका पहले ही खोल चुके हैं हम। ब्रेक खोलते हैं। देख सकते हैं बोल्ट जो है इसकी तार का वो फ्री हो चुका है। नहीं है, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। कान भर गई। देख सकते हैं ब्रेक शूज के निकल चुके हैं। तो आइए साफ करते हैं। के ऊपर जो पानी आ जाता है उसकी परत होने के बाद ब्रेक जो है आवाज़ करने लगते हैं और जाम हो जाते हैं। देख सकते हैं ब्रेक से साफ हो चुके हैं। देख सकते हैं कपड़े को कितना पाना पड़ दिया है। क्या हुआ बताओ? यो कर दोगे इसकी? हम तो कर ही दोगे। अच्छा मिल जाएगा क्या? हाँ वहीं होंगे दोनों।
वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।